और ये वो दृश्य आप देख सकते हैं, हरी झंडी दिखाकर इस वंदे भारत एक्सप्रेस को रवाना करते हुए नजर आ रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। हरी झंडी दिखाकर शुभारंभ किया। इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं वंदे भारत एक्सप्रेस जिसको रवाना किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरी झंडी दिखाकर, साथ ही साथ बात की जाए इससे पहले